अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक अगेन टू आवर चैनल पाकिस्तानी बांग्ला रिएक्शन। अपना रहा कैमोन आचिन, आप सबका क्या हाल है? उम्मीद करते हैं कि आप लोग फिट फाट होंगे। माय नेम इज हसन आसिफ एंड आई एम अम्माद लत्ती एंड एमी भालवाची एमी भालवाची। सो गाइस, आज की जो वीडियो का टाइटल है वो काफ़ी ज़्यादा आपको फेवरेट लगता है, बिकॉज आप बसेस का जब रिएक्शन आते हैं तो आप लोग उसी टाइम क्लिक करते हैं, उसी टाइम लाइक करते हैं, क्योंकि हमें मज़ीद डिमांड करते हैं और डिमांड भी करते हैं, जिससे हमें काफ़ी इंस्पायरेशन मिलती है कि यार ये वीडियोस काफ़ी हमारे जो व्यूवर्स हैं वो देख रहे हैं। तो आज की जो वीडियो का टाइटल है, मत बताओ आज की वीडियो का टाइटल ये है टॉप 5 हाई स्पीड बसेज इन बांग्लादेश, मतलब जो ज़्यादा स्पीड में भगाते हैं बांग्लादेश के अंदर, जो कंपनीज आई थिंक होंगी यहाँ इसके अंदर जो रेसिंग के अंदर इन्वॉल्व हैं, कुछ तो हमें वैसे ही भाई हमारे माइंड के अंदर जो है ना वो घुस गई हैं, जिसमें ईना है, हनीफ है, स्कूरा है, ठीक है ना, शाया मोली है, तो ग्रीन लाइन है, मतलब इस नहीं रेसिंग में ग्रीन लाइन नहीं है। ग्रीन लाइन मैंने यार एक दो वीडियोस देखी, उसमें वो भाई साहब ग्रीन लाइन ग्रेस कर रहा था। इमाद की बात कर लो, इमाद मतलब इस तरह की रेसिंग के अंदर जो फेमस फेमस कंपनी है, ये तो अब हमें पता है जी। अब हमें कोई पाकिस्तानी पूछे कि बांग्लादेश की बसेस बताओ, हम ऐसे ऐसे गिनाएंगे। मेरे दिमाग में 3 बसेस होंगी, ठीक है, सकूरा, ईना, हनीफ। इसको ईना पसंद है, मुझे हनीफ पसंद है, इसे हनीफ ज्यादा पसंद है जी। तो बस मैं कहता हूँ फिर विदाउट एनी डिले फिर वीडियो की तरफ चलते हैं। अच्छा, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपको ऐसी बसेस वीडियो की रिएक्शन चाहिए तो लाइक कर दें, और अगर आपको पसंद है ही ऐसी वीडियोस तो आप सब्सक्राइब भी कर दें ना, क्योंकि फ्यूचर में आपको ऐसी वीडियोस मिलने ही वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं हमेशा काउंटिंग के साथ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, 3, 2, 1 स्टार्ट। আজকের ভিডিওতে গ্রিন লাইন আগে প্রদর্শন করব বাংলাদেশের সবচেয়ে দ্রুতগামী 5টি বাসের, যে 5টি বাসে আপনি যদি কখনো यार इनके बसेस देखिए लग्जरियस होती हैं, আপনি আপনার গন্তব্যস্থলে পৌঁছাতে পারবেন। তো চলুন টেস্টিং করি এই 5টি বাসের তালিকা প্রদান করি। নাম্বার 5 নাম্বার 5 বাংলাদেশের রাস্তায় দাপিয়ে চলা একটি বাসের নাম হলো সোহাগ পরিবহন। সোহাগ यार इसे कैसे भूल गए हम यार, সোহাগ হলো। কিছু কিছু বাস বেশ শান্ত গতিতে চলাচল করে, এই বহু স্পিড চালাতে, এই বাসকে যদি কেউ ওভারটেক করতে চায় তাহলে তাকে ছাড় দেয় না সোহাগ পরিবহন। আপনি যদি ঢাকা থেকে চট্টগ্রাম, কক্সবাজার, সাতক্ষীরা ইত্যাদি স্থানে ভ্রমণ করতে চান তাহলে বেছে নিতে পারেন সোহাগ পরিবহন। খুবই আরামদায়ক এবং উচ্চ গতিতে আপনি স্থানে পৌঁছে। নাম্বার 4 বাংলাদেশের আরেকটি বেপরোয়া পরিবহনের তালিকায় 4 নম্বরে অবস্থান করছে সাকুরা পরিবহন। আপনি যদি ঢাকা থেকে বরিশাল, পটুয়াখালী, বরগুনা ইত্যাদি স্থানে ভ্রমণ করতে চান তাহলে বেছে নিতে পারেন সাকুরা। স্বল্প সময়ে আপনি পৌঁছে যাবেন আপনার গন্তব্যে। নাম্বার 3 বাংলাদেশের রাস্তায় দাপিয়ে চলা আরেকটি বাসের নাম হলো শ্যামলী পরিবহন। এ বাসের ড্রাইভারগুলিও বেশ এক্সপার্ট এবং বেপরোয়া। বাংলাদেশের রাস্তায় এই বাসগুলি ঝড়ের গতিতে চলাচল করে, খুবই স্বল্প সময়ে আপনি আপনার গন্তব্যে পৌঁছে যেতে পারবেন এই বাসের মাধ্যমে। আপনি যদি ঢাকা থেকে নারায়ণগঞ্জ, সিলেট, চিটাগাং, কক্সবাজার, খাগড়াছড়ি, টেকনাফ, রাজশাহী, চুয়াডাঙ্গা, যশোর, ঝিনাইদহ, কুষ্টিয়া ইত্যাদি স্থানে যেতে চান তাহলে বেছে নিতে পারেন শ্যামলী পরিবহন, তাহলে খুবই দ্রুত পৌঁছে যাবেন আপনার কাঙ্ক্ষিত গন্তব্যে। চলা আরেকটি বাসের নাম পরিবহন, এই বাসটির অবস্থান ঢাকা থেকে বৃহত্তর ময়মনসিংহ এলাকায়, এছাড়াও এটি সিলেট এবং চট্টগ্রাম রুটেও সার্ভিস প্রদান করে থাকে। আপনি যদি ঢাকা থেকে সিলেট, চট্টগ্রাম, ফেনী ইত্যাদি জেলায় ভ্রমণ করতে চান তাহলে বেছে নিতে পারেন এনা পরিবহন। এই বাসের ড্রাইভার গুলিও খুব দক্ষ এবং বেপরোয়া। আপনি যদি স্বল্প সময়ে গন্তব্যে পৌঁছতে চান তাহলে বেছে নিতে পারেন এনা পরিবহনের যে কোনো বাস। নাম্বার 1 বাংলাদেশের রাস্তায় দাপিয়ে চলা এবং উচ্চ গতির ক্ষেত্রে বাংলাদেশের প্রথম গতিসম্পন্ন বাসের তালিকায় আছে হানিফ চলাচল করে থাকে। হানিফ বাসের ড্রাইভারগুলিও খুব দক্ষ এবং বেশ বেপরোয়া। আবার কখনো কখনো 100+ স্পিডে টানতে থাকে হানিফ পরিবহন। চিটাগং, নবাবগঞ্জ, যশোর, খুলনা, বগুড়া, রংপুর ইত্যাদি জেলাগুলোতে ভ্রমণ করতে চান রংপুর ভি জাতি এনকে সার্ভিসে হানিফ এন্টারপ্রাইজ। খুবই অল্প সময়ে
এবং ঝড়ের গতিতে আপনাকে আপনার গন্তব্যে পৌঁছে দেবে হানিপ এন্টারপ্রাইজ। यार ये माइक नजर आया अभी, ये देख माइक ये किस लिए है? এই পাস্টির মধ্যে আপনি अनाउंसमेंट करने के लिए সেই অভিজ্ঞতা करके यहां से উঠে जाइए। এবং যারা রেলপথ ভ্রমণ করতে ভালোবাসেন তাদের জন্য রইল এই ভিডিওটি, আপনারা দেখে নিন। ओके जी, वीडियो यहां पे एंड हो गई है जी। गाइस अजानें भी स्टार्ट हो गई हैं, तो इसके बाद हमने नमाज पढ़नी है, ठीक है? अब करो यार। सर जबरदस्त चीज इसमें लगी कि हमें पहले दो का पहले ही अंदाजा हो गया था। पहले पांच के अंदर मुझे ये नहीं पता पांचवें चौथे और तीसरे नंबर पे कौन सी आएगी, बट सेकंड और वन मुझे पता था यहाँ ईना फर्स्ट पे कहेगा या हनीफ कहेगा। हाँ, बिकॉज हमने वीडियोस देखी हैं उसमें नो डाउट सकूरा, ईना, सुहाग और रेसिस का हमने देखा है। जैसे हसन ग्रीन लाइन का बताया वो इतनी मतलब रेसिंग में शायद इन्वॉल्व नहीं, कभी कभी शायद गुस्सा आ जाता है कुछ ड्राइवर, लेकिन मोस्टली ग्रीन लाइन जो है वो रेसिंग में नहीं आती। रेसिंग में हनीफ, सकूरा, ईना, उस्ताद, अस्तगफुरुल्लाह, ये जो है बहुत जबरदस्त जो है ना रेसिंग करते हैं। सुहाग, शायम ओली भी बहुत स्पीड चलाते हैं। अंदर बताया बेपरवाह हैं जी ड्राइवर, ठीक है? बेपरवाह, खूब भगाते हैं, खूब बेपरवाह और एक्सपर्ट ड्राइवर हैं, ये आपको देखना पड़ेगा। नो डाउट जब इस तरह की रेसिंग हो तो एक्सीडेंट रेशियो ज्यादा होती है, लेकिन फिर भी इतनी बहुत ज्यादा नहीं है बांग्लादेश के अंदर एक्सीडेंट रेशियो। फिर भी मैं ये कहूँगा केयरफुली मतलब ड्राइवर्स को जो है ना थोड़ी सी चलानी चाहिए, लेकिन मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा लोग इसको एंजॉय करते हैं सर, ठीक है ना? हम खुद एंजॉय बहुत करते हैं, हम खुद एंजॉय करते हैं, लेकिन मेरे ख्याल से जो है ना मेजोरिटी भी एंजॉय करती है, करती है और कुछ अंदर होते हैं हजरा तो, लेकिन उनके फिर रिप्लाई में कुछ लोग आ जाते हैं, वो कहते हैं जो बसेज सेलेक्टेड हैं जो रेसिंग में नहीं आती आप उनको चूज करो, आप उनके अंदर ट्रैवल करो, ठीक है? हाँ। और हम तो भाई कहते ट्रैवल करते ही रेसिंग के लिए हैं। हमें लोगों ने कहा, हमें कमेंट सेक्शन में कुछ ड्राइवर्स हजरात भी आए थे ईना के, हनीफ के, कहते हैं कि यार आप बांग्लादेश आओ ना हमारे पास जरूर हमसे कांटेक्ट करिए, आपको हम खुद हमारी बात पे यार बड़ा यार अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है, दिल मतलब गार्डन हो यार। बिल्कुल ऐसे बांग्लादेशी ड्राइवर्स भी देखते हैं यार हमारे बारे में रिएक्शन हो रहा है पाकिस्तान के अंदर, तो उनको भी यार मजा आता है सारी बात है, इसलिए वो रिप्लाई भी करते हैं नीचे आके, हमें भी फिर खुशी होती है। असल में ना बस का क्रेज बहुत ज्यादा है बांग्लादेश के अंदर मतलब ऐसे है कि यार अगर आपने राइड लेनी है आप झूले झूलने की बजाय आप बस में बैठ जाए, आप किसी पार्क में जाने की बजाय अगर आपने एडवेंचरस राइड लेनी है तो बस में बैठ जाए। तो उसके बाद हमने देखा जंगले के बारे में हमने बात करनी थी, जंगले की बात इसलिए कि ईना और हरीफ में हम जैसे तो बैठ जाते हैं बट अंकल आंटी बूढ़े वगैरह वो डरते हैं यार ये बहुत स्पीड चलाते हैं और हार्ट अटैक ना आ जाए, तो उस वजह से वो जो जंगला है ना वो प्रोटेक्शन करता है एक तरह से ना, अगर कुछ अल्लाह ना खासा खुदा ना खासा अगर कोई एक्सीडेंट हो भी जाता है तो वो जंगला प्रोटेक्ट करेगा, उनकी लाइफ को प्रोटेक्ट करेगा। हाँ। मैंने कहा हार्ट अटैक से बचाएगा वो जंगला मैंने कहा ये कैसे बचाएगा देख यार हनीफ की कितनी बसेज है पता है? बहुत ज्यादा है, 1300 के राउंड अबाउट है। हाँ, 1000 प्लस है, 1300 के राउंड अबाउट हमें लास्ट जो 1300 इसके राउंड अबाउट थी, तो मतलब इतनी बसेस क्यों है, मतलब डिमांड है लोगों की तो है, लोग ट्रैवल कर रहे हैं, लोग ट्रैवल कर हो रहा है, उसको रिपेयरिंग भी प्रॉपर चल रही है उनकी बसेस की, बल्कि अमाउंट इंक्रीज होती जा रही है। हाँ, तो मतलब लोग ट्रैवल करते हैं इसमें वो इशू नहीं है मेरे ख्याल से, शायद हनीफ में भी कैटेगरी हो, हसन ये भी हो सकता है। देखो ना उसने दिखाया स्कैनिया की भी बसेस हैं जो हनीफ के पास है, ईना के पास भी है, ऊपर शायद उनके उन्होंने जो है ना वो जो है ना पाबंदी लगाई हो कि आपने रेसिंग नहीं करनी क्योंकि उनकी महंगी बसेस होंगी ज्यादा जो लग्जरी। हाँ, उस पर कुछ भी हो सकता है, उसकी वीडियोस आज तक नहीं हमने देखी जो कि लग्जरी क्लास है ईना और हनीफ बसेस हो और जो है ना बस रेसिंग कर रही हूँ, इस तरह की हमने नहीं। सुहाग की भी काफी लग्जरी क्लास है, मैंने एक वीडियो पे रिएक्शन दिया था सुहाग प्रेस्टीज के हवाले से, काफी मतलब जो बहुत लग्जरी बसेस हैं। तो ओवरऑल मतलब बेसिकली कहने का मतलब ये है कि जो एक नया ट्रेंड हमें देखने को मिला बांग्लादेश की वीडियोस के अंदर, जो कि हम देखते नहीं, जो कि एंटरटेनिंग भी है, जो पाकिस्तान के अंदर इस तरह का कोई ट्रेंड आज तक नहीं देखा कि बस रेसिंग के कोई चैनल बनाया हो यूट्यूब पे किसी ने या बस रेसिंग पे कोई रिएक्शन की डिमांड कर रहा हो, ये सर जबरदस्त और एक न्यू ट्रेंड मिला बांग्लादेश, एक अलग कैटेगरी भी बन सकती है बस रेस के हवाले से बांग्लादेश में है जो कि एग्जिस्ट करती है, बिल्कुल कर रही है, आई थिंक जो कि एक रेज है बांग्लादेशियों के अंदर जिस वजह से हम ये वीडियोस बनाते हैं क्योंकि डिमांड में आती है और हमें काफी ज्यादा एंजॉय भी करते हैं, खुद करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है ये वीडियोस बनाने में। मेरी फेवरेट हमेशा की तरह हनीफ ही है, इसकी ईना है, मेरी ईना है जी। तो आप लोगों ने बताना कि आपकी फेवरेट कौन सी, कमेंट सेक्शन में एक बस का नाम लेना जो आपकी फेवरेट, एक बस नीचे कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताएं जो आपकी फेवरेट है। सो गाइज आपका फेवरेट ड्राइवर कौन सा है वो भी बताना, हमने अब तक हैदर भाई के बारे में सुना है, हैदर अली भाई के बारे में, उनकी वीडियोस हमें नहीं मिली, काइंडली आप वीडियोस सेंड कर दीजिएगा बहुत जबरदस्त हो जाएगा। तो वीडियो यहाँ खत्म करते हैं, मत अपना रखें गाइज बहुत ज्यादा ख्याल, पांच वक्त की नमाज जरूर अदा किया करें और हमें अपनी दुआओं में याद रखें, अपना रखें बहुत ज्यादा ख्याल, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।